समंदर किनारे का वो छोटा सा रिजॉर्ट शाम के वक्त जन्नत लग रहा था। सूरज डूबने वाला था, आसमान नारंगी और गुलाबी रंगों में रंगा हुआ था। लहरें आहिस्ता आहिस्ता किनारे को छूकर वापस लौट रही थीं, जैसे कोई पुरानी मोहब्बत की याद ताज़ा कर रही हूं। अनन्या अकेले चहलकदमी कर रही थी। उसने सफ़ेद रंग का लंबा गाउन पहना हुआ था जो हवा में लहरा रहा था। उसके लंबे सियाह बाल खुले थे और समंदरी हवा उन्हें बार बार उसके चेहरे पर ला रही थी। वो कुछ दिनों की छुट्टी पर आई थी, दिल टूटने के दर्द को भूलने के लिए। अचानक उसकी नज़र दूर एक शख्स पर पड़ी जो समंदर में खड़ा पानी को छू रहा था। वो लंबा, मजबूत जिस्म का मालिक था। सियाह शर्ट पहने, आस्तीनें चढ़ाई हुई थीं। जैसे ही वो मुड़ा, अनन्या का दिल धड़का। ये तो आरन था, वो लड़का जिससे वो कॉलेज में पागलपन की हद तक मोहब्बत करती थी, लेकिन किस्मत ने उन्हें अलग कर दिया था। 10 साल गुजर चुके थे। आरन ने भी उसे देख लिया। पहले तो हैरत, फिर एक गहरी मुस्कुराहट उसके चेहरे पर फैल गई। वो आहिस्ता आहिस्ता उसकी तरफ बढ़ा। अनन्या, वाकई तुम हो? उसकी आवाज़ अब भी वही गहरी और गर्म थी जो कॉलेज के दिनों में उसे बेचैन कर देती थी। अनन्या की आंखें नम हो गईं, लेकिन वो मुस्कुराई। आरन, कितने सालों बाद, तुम बदले नहीं। दोनों एक दूसरे के सामने खड़े हो गए। समंदर की लहरें इनके पांव छू रही थीं। खामोशी थी, लेकिन दिल बोल रहे थे। आरन ने आहिस्ता से उसका हाथ थामा। अनाया ने हाथ नहीं छुड़ाया। उसकी हथेली की गर्मी उसके जिस्म में उतर गई, जैसे बरसों की सर्दी एक लम्हे में पिघल गई। मैंने सोचा था तुम शादी कर चुकी होगी, घर बसाने वाली, आरन ने आहिस्ता कहा, आंखें उसके चेहरे पर जमाए। और मैंने सोचा था तुम किसी और के होगे, खुश। अनाया ने सर झुकाकर जवाब दिया, लेकिन उसकी आवाज़ में एक हल्की सी लर्जिश थी। दोनों हंस पड़े। आरन ने उसे करीब खींच लिया। अनाया का सर उसके सीने पर टिक गया। उसकी दिल की धड़कनें सुनाई दे रही थीं, तेज़, बेचैन, जैसे वो भी बरसों से इंतज़ार कर रही हों। समंदर की लहरों की आवाज़ और उनकी सांसों की आवाज़ मिलकर एक खूबसूरत सिम्फनी बना रही थी। मुझे तुम्हारी बहुत याद आती थी अनाया, हर समंदर देखकर, हर बारिश में, हर रात तन्हाई में। आरन ने उसके बालों में उंगलियां फेरते हुए कहा। उसकी आवाज़ में गहरा दर्द और मोहब्बत मिला हुआ था। अनाया ने सर उठाया और उसकी आंखों में देखा, वो आंखें जो कभी उसके ख्वाबों में आती थीं। मैंने कभी भुलाया ही नहीं तुम्हें आरन, तुम तो मेरे दिल में बसे हुए थे, हर सांस के साथ। सूरज अब मुकम्मल तौर पर डूब चुका था। आसमान पर सितारे जगमगाने लगे थे। आरहन ने उसका चेहरा अपने हाथों में लिया और आहिस्ता से झुककर उसके होंठों को छू लिया। पहले हल्का सा, जैसे इजाज़त मांग रहा हो, फिर गहरा और पुरजोश। अनन्या ने आंखें बंद कर लीं और ख़ुद को उसके हवाले कर दिया। 10 साल की जुदाई एक लम्हे में मिट गई। उसके होंठों की गर्मी, उसकी सांसों की मिठास, सब कुछ वापस आ गया। दोनों किनारे पर बैठ गए। आरहन ने उसे अपनी बाहों में लपेट रखा था, जैसे कभी छोड़ने न वाला हो। अनन्या का सर उसके कंधे पर था। वो खामोशी से सितारे देख रहे थे, हाथों में हाथ डाले। क्या आप कभी अलग होंगे? अनन्या ने आहिस्ता से पूछा। उसकी आवाज़ में खौफ और उम्मीद दोनों थे। कभी नहीं, अब तो ये समंदर भी गवाह है हमारी मोहब्बत का। आरहन ने उसकी माथे पर नर्म बोसा दिया और उसे और करीब खींच लिया। रात गहरी हो गई, लहरें अब भी गा रही थीं। दोनों एक दूसरे के करीब और भी करीब आ गए। आरहन की उंगलियां अनानिया की कमर पर आहिस्ता आहिस्ता फिसल रही थीं, उसकी जिल्द को छू रही थीं। अनानिया के हाथ उसकी गर्दन पर थे, उसके बालों में उलझे हुए। उनके जिस्म एक दूसरे से लिपट गए, जैसे कभी अलग न होने वाले। बोसे लंबे और गहरे हो गए, गले, कानों पर नरम चुम्बे, गर्म सांसों का तबादला। सब कुछ मोहब्बत की गर्मी में डूब गया। रात भर वो समंदर किनारे रहे, सितारों के नीचे, लहरों की गवाही में, एक दूसरे की बाहों में। जब सुबह हुई तो सूरज ने उन दोनों को एक साथ देखा, हाथों में हाथ डाले, मुस्कुराते हुए, आंखों में नई उम्मीद लिए। अब उनकी मोहब्बत एक नई कहानी बन चुकी थी।
समंदर जितनी गहरी, आसमान जितनी वसी। और वो वादा कर चुके थे कि अब कोई तूफान भी उन्हें अलग नहीं कर सकता।